हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं एक लॉजिटेक का मल्टी डिवाइस जो कीबोर्ड है, उसका मॉडल नेम है लॉजिटेक K480। चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या क्या मिलता है। ये एक कीबोर्ड है, अगर कुछ यूजर मैनुअल से बस बॉक्स खाली और कुछ नहीं। बॉक्स कुछ इस तरीके से है। इसका जो मैन्युफैक्चरिंग डेट है वो सब तो मेंशन है नहीं इसमें। इसको अनबॉक्सिंग करके देखते हैं। कुछ इस तरीके से कीबोर्ड दिखता है, ध्यान से देखिए। इसके पीछे बैटरी लगता है, इसे इसको खोलना पड़ता है। ड्यूरासेल का बैटरी लगा हुआ है, 3 लगता है इसमें। उल्टा लग रहा था। और इधर आपको ऑन ऑफ स्विच मिलेगा। ये अभी ऑन हुआ तो ये देखिए लाइट जल रहा है। अभी इधर एक देखिए लाइट ब्लिंक कर रहा है इधर। तो ये देखिए ध्यान से। तो ये इधर एक पीसी के लिए बटन है, इधर एक iOS के लिए डिवाइस है। कोशिश करता हूँ आपको दिखाने के लिए। देखिए, तो अगर पीसी कनेक्ट करना है तो इसको दबा के रखना है। अगर iOS में कनेक्ट करना है मोबाइल, एक साथ में 3 होगा। ये उसका रोटेटिंग डायल है, 1, ये 2, ये 3। इस तरीके से आप स्विच कर सकते हैं डिवाइस टू डिवाइस, सिमलेसली है। अगर एक बहुत बड़ा चीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा, ये जो इसमें जगह दिया हुआ आईपैड रखने के लिए, मैं एक्चुअली आईपैड को रखने के लिए ख़रीदा था। अगर आपके पास 11 इंच तक आईपैड है तो आप इसको ख़रीदें। अगर फ़ोन यूज़ करना है तो ख़रीदें। अगर आप पर्टिकुलरली 12.9 इंच जो आईपैड प्रो है उसको ख़रीद रहे हैं तो फिर आप डिसअपॉइंट हो जाओगे, क्योंकि मैं आपको दिखाता हूँ। ये मेरा आईपैड प्रो है 12.9 इंच का। इसका जो गड्ढा है ये छोटा पड़ रहा है, 1 इंच से छोटा है ये। तो मेरे लिए तो ये कोई काम का नहीं आया, तो मैं उसको अभी OLX में डाल के बेचने वाला हूँ। तो ये लगभग ऑफ़र वगैरह में 1900-2000 तक मिल जाता है, वरना 2500 तक मिलता है। थोड़ा मैं टाइपिंग करके अब दिखाता हूँ कीबोर्ड का नॉइज़ कैसा है, थोड़ा ध्यान रहे। देखिए, आवाज़ तो बहुत करता है ये, इतना मतलब नॉइज़ फ्री नहीं है। मैकेनिकल कीबोर्ड जैसे साउंड करता है ना, वैसे ही साउंड कर रहा है। अच्छा है, और वेट जो है इसका थोड़ा ज़्यादा है, कुछ 800 के ऊपर है। अगर कैरी करने वाले हैं, बहुत ज़्यादा ट्रैवल करते हैं और सोच रहे हैं कि इसको कैरी करेंगे तो ये थोड़ा भारी पड़ेगा। एक दूसरा मॉडल आता है K380, मैं उसको लेने वाला हूँ। वो थोड़ा लाइट वेट है और वो बस इतना साइज़ का आता है। ये जो बाकी का चीज़ इसमें हट जाएगा। अगर आपको डॉकिंग करना है, स्लॉट चाहिए जिसमें आप फ़ोन डाल सकें, आईपैड डाल सकें, तो भी ये ख़रीदने का कोई मतलब है नहीं। तो ये बहुत भारी है। भारी इसलिए है क्योंकि जब आईपैड आप डालेंगे ना, अगर इसमें वेट नहीं रहेगा, वजन नहीं रहेगा, तो ये इसको ऐसे उठा लेगा। तो इसमें उसको बैलेंस करने के लिए इसमें वेट डाला हुआ है। बस यही था आज के वीडियो के लिए। एक छोटा सा अनबॉक्सिंग वीडियो था जिसमें आपको पता लग गया होगा शायद किसे आवाज़ कैसे करता है। ये इसका नॉइज़ देखिए, कनेक्ट कैसे करना है ये अगर वो भी बता देता हूँ। ये जो iOS है एक पीसी है, इसको आपको दबा के रखना है। देखिए, अभी मैं दबाऊंगा तो उसमें ब्लिंक करना चालू हो जाएगा। ये मैं दबा के रखूँगा अभी देखिए वो ब्लिंक करेगा थोड़ी देर में। देखिए वो ब्लिंक करने लग गया, मतलब अभी पेयरिंग मोड में चला गया। आपके फ़ोन में उसको सर्च करना है, दिखाएगा उसको, उसके बाद कनेक्शन करना। अगर iOS में कनेक्ट कर रहे हैं तो उसमें ध्यान रहे कि ऐसे कनेक्ट नहीं होता है। उसमें एक असिस्टिव टच होता है, उसको आपको ऑन करेंगे, उसके बाद ही ये उसमें कनेक्ट होगा, वरना ये कनेक्ट नहीं हो पाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए। वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, खुश रहें।